सावन की पहली फुहारों ने पूरे गांव को ताजा कर दिया था। खेतों की मिट्टी से महक उठी थी और आम के बाग में कोयलें कुहुक रही थी। गुड़िया नहर किनारे अपनी सहेलियों के साथ कपड़े धो रही थी। उसके गीले बाल उसकी पीठ पर बिखरे हुए थे और नीली चुनरी हवा में उड़ रही थी। राजा, जो हाल ही में शहर से लौटा था, वहीं से साइकिल से गुजर रहा था। जब उसकी नजर गुड़िया पर पड़ी तो वक्त जैसे ठहर सा गया। मुख्य भाग। गुड़िया ने राजा को देखा। उसकी आंखों में हल्की शरारत थी लेकिन चेहरे पर संकोच। राजा साइकिल से उतरकर वहीं एक पीपल के पेड़ के नीचे खड़ा हो गया और मुस्कुराता रहा। राजा ने धीरे से कहा, गांव में तो सबसे खूबसूरत चीज यही सावन नहीं, तुम हो। गुड़िया की सांसें तेज हो गई। उसके गाल गुलाबी पड़ गए। वो झुकी, पानी में हाथ धोते धोते बोली, शहर से बात करना भी सीख आए हो या बस लड़कियों को घूरना? राजा मुस्कराया। बात करने का मौका अब मिला है, वरना तो बरसों से तुझमें ही उलझा हूं। गुड़िया चुप रही, लेकिन उसकी आंखों में वो सब लिखा था जो शब्दों से बाहर नहीं आता। धीरे धीरे दोनों की मुलाकातें बढ़ने लगीं, कभी खेत में, कभी कुएं पर, कभी सावन की बूंदों में भीगते हुए। एक शाम बरसात की तेज बौछारें थी। गुड़िया आम के पेड़ के नीचे खड़ी थी जब राजा भीगता हुआ वहां पहुंचा। दोनों की आंखें मिली। हवा में उसकी नीली चुनरी उड़कर राजा के कंधे पर आ गिरी। राजा ने धीरे से उसे ओढ़ाया और बोला, चुनरी भी जानती है, अब तू मेरी है। गुड़िया कांपती आवाज में बोली, और अगर मैं कहूं, मैं भी बस तुम्हारी हूं? राजा ने उसका हाथ थाम लिया। बारिश, हवाएं और दिल की धड़कनें सब एक साथ गूंजने लगी। अंत। गांव वालों की नजरों से बचते आखिरकार उन्होंने एक दिन मंदिर में शादी कर ली। नीली चुनरी अब दुल्हन की ओढ़नी बन चुकी थी। गुड़िया की आंखों में वही शर्म,